तो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग, भाई लोग, बहन की लोग, माँ का भोसला। यहाँ पे हम आए हैं भाई खाना खाने, ठीक है भाई। खाना के नाम पे भाई 12 बज गए भाई, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। बस हम लोग पहुँचे। अभी मैं बस एक ट्रायल लेने आया हुआ अभी मतलब वो कुछ दिन पहले मैंने एक फोल्डर खरीदा था, ठीक है। तो हाँ भाई, अभी वो भी दूसरे के मोबाइल से भाई टेस्टिंग कर रहा हूँ कि कैसा चल रहा है, कैसा कुछ। अभी तो मुझे तो अच्छा ही लग रहा है, शायद अच्छा ही होगा वीडियो। हाँ, तो आप लोग ही बता सकते हैं भाई कैसा होगा, कैसा क्या। मैं कैसे बोलूँगा भाई, आप लोग व्यूअर्स हो भाई, ये सब तो आप लोगों को पता होगा कि कैसा है। फ्रेम अगर अच्छा है तो भाई बोल देना, ठीक है। मेरे को तो अच्छा ही लगा सब कुछ, बस। মই এবার মোৰ মোবাইলটো দি খেবা। মই আমাৰ পৰা me. Fuck me. Oh, fuck.